ଆପଣ ମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି ପ୍ରତିବର୍ଷ ପ୍ରାୟ ଏଠି 4-5 ବର୍ଷ ହେଲା ଲଗାତାର ଭାବରେ ମେ ମାସରେ ଖରାଦିନିଆ ଝଡ଼ ବାତ୍ୟା ଆସୁଛି। ତେଣୁ ସେଇ ଝଡ଼ ବାତ୍ୟାକୁ ଆମେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ରହିବା ପାଇଁ ସରକାର ପ୍ରସ୍ତୁତ ରହିବା ପାଇଁ ସେ ଝଡ଼ ବାତ୍ୟାରୁ ସାଧାରଣ ଲୋକଙ୍କର ଜୀବନକୁ ରକ୍ଷା କରିବା, ଧନ ସମ୍ପଦକୁ ରକ୍ଷା କରିବା ଏବଂ ଜୀବଜନ୍ତୁ ଗାଈଗୋରୁଙ୍କୁ ରକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ ସମସ୍ତ ପ୍ରକାର ବ୍ୟବସ୍ଥା ସରକାରଙ୍କ ତରଫରୁ ଆଜି ଆଲୋଚନା କରିକି ବିଭିନ୍ନ ବିଭାଗକୁ ଯାହା ଯାହା ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି। ପ୍ରଥମେ ଆମର ବାତ୍ୟା ଆସୁଛି କି ନାହିଁ ସୂଚନା ପାଇବା ପାଇଁ ପାରାଦ୍ୱୀପ ଏବଂ ଗୋପାଳପୁରଠାରେ ଡୋପ୍ଲର ରାଡାର କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛି, ଯାହା ସାଇକ୍ଲୋନିକ୍ ଟ୍ରାକିଂ ଏବଂ ପାଣିପାଗର ପୂର୍ବାନୁମାନ କରିବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବ। ଏହି ରାଡାର ଗୁଡ଼ିକ ଟର୍ନାଡୋ, ବଜ୍ରପାତ, କୁଆପଥର ପୂର୍ବାନୁମାନ କରିବାରେ ମଧ୍ୟ ସାହାଯ୍ୟ କରେ। ସାଇକ୍ଲୋନ ପରିସ୍ଥିତିର ଟେଲିକମ୍ ସିଷ୍ଟମକୁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ଷମ ରଖିବା ପାଇଁ BSNL ଏବଂ ଟେଲିକମ୍ ସେବା ପ୍ରଦାନକାରୀଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଆପତ୍କାଳୀନ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଛି। ସମ୍ଭାବ୍ୟ ବାତ୍ୟାର ମୁକାବିଲା ପାଇଁ ସମ୍ବେଦନଶୀଳ ସ୍ଥାନମାନଙ୍କରେ ଆଗୁଆ ମୋବାଇଲ ଟାୱାର ଗୁଡ଼ିକୁ ନିୟୋଜିତ କରିବା ପାଇଁ ଯୋଜନା ମଧ୍ୟ କରାଯାଇଛି। ସମ୍ଭାବ୍ୟ ବାତ୍ୟାପ୍ରବଣ ଅଞ୍ଚଳରେ ସମସ୍ତ ସେଲ୍ ଫୋନ୍ ଗ୍ରାହକମାନଙ୍କୁ ଭଏସ୍ ମେସେଜ ସହିତ SMS ମଧ୍ୟ ସାଇକ୍ଲୋନ ଚେତାବନୀ ଏବଂ IMD ଆଲର୍ଟ ମେସେଜ ପଠାଇବାକୁ BSNLକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି। ବାତ୍ୟାର ସୂଚନା, ପାଣିପାଗର ପୂର୍ବାନୁମାନ ଏବଂ ଆନୁଷଙ୍ଗିକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ବୁଲେଟିନ୍ ଅଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ରେଡ଼ିଓ, FM ଚ୍ୟାନେଲ, ଦୂରଦର୍ଶନ ସମସ୍ତ TV ଚ୍ୟାନେଲ ଏବଂ ଲୋକାଲ କେବୁଲ ଚ୍ୟାନେଲ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରସାରିତ କରିବା ପାଇଁ ଭାରତୀୟ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ପଦକ୍ଷେପ ନେଇଛନ୍ତି। ମେ ମାସ 1 ତାରିଖରୁ ବିଭାଗ ଓ ଜିଲ୍ଲାପାଳମାନଙ୍କରେ ଜିଲ୍ଲାଗୁଡ଼ିକରେ 24 ଘଣ୍ଟିଆ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କକ୍ଷ ଚାଲୁ ରଖିବା ପାଇଁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯାଇଛି। ଏହି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ରୁମ୍ ଦାୟିତ୍ୱରେ ଜଣେ ପ୍ରଥମ ଶ୍ରେଣୀ ଅଧିକାରୀ ରହିବେ। June 18 ଓ 19 ତାରିଖରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବର୍ଷ ଭଳି ସମସ୍ତ ଜିଲ୍ଲା ସଦର ମହକୁମା ବନ୍ୟା ବାତ୍ୟା ଆଶ୍ରୟସ୍ଥଳୀ ବ୍ଲକ ସ୍ତରରେ ଟେବୁଲ ଟପ୍ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ ଓ ବାତ୍ୟା ମକ୍ ଡ୍ରିଲ୍ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେବ। 317 ଫାୟାର ଷ୍ଟେସନ ଗୁଡ଼ିକରେ ଆବଶ୍ୟକୀୟ ସନ୍ଧାନ ଓ ଉଦ୍ଧାର ଉପକରଣ ଏବଂ ଉଦ୍ଧାର କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ ତାଲିମପ୍ରାପ୍ତ ଅଧିକାରୀମାନେ ଅବସ୍ଥାନ କରିଛନ୍ତି। ସେମାନେ ବାତ୍ୟା ପୂର୍ବରୁ ସମ୍ବେଦନଶୀଳ ସ୍ଥାନମାନଙ୍କରେ ଆଗୁଆ ନିୟୋଜିତ ହେବେ। ରାଜ୍ୟରେ 342 ଆଞ୍ଚଳିକ ଅଗ୍ନିସେବା ବାହିନୀ ଯେକୌଣସି ଆପତ୍କାଳୀନ ପରିସ୍ଥିତିର ମୁକାବିଲା କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ରହିଛନ୍ତି। NDRF ତୃତୀୟ ବାଟାଲିୟନରେ 17 ଟିମ୍ ସନ୍ଧାନ ଏବଂ ଉଦ୍ଧାର କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇ ରହିଛନ୍ତି। 16 ଟିମ୍ ମୁଣ୍ଡୁଳିଠାରେ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଟିମ୍ ବାଲେଶ୍ୱରଠାରେ ଅବସ୍ଥାପିତ ଅଛନ୍ତି। ଏହି NDRF ଟିମ୍ ଓଷ୍ଟମା ଏବଂ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରିଲିଫ କମିଶନଙ୍କ ସହ ସମନ୍ୱୟ ରଖି କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି। ବାତ୍ୟା ପ୍ରଭାବିତ ଅଞ୍ଚଳରେ NDRF ଟିମ୍ ନିୟୋଜିତ କରିବା ପାଇଁ ସେମାନଙ୍କର ବ୍ୟବହୃତ ଗାଡ଼ିକୁ BDO ଓ ତହସିଲଦାରମାନେ ଆବଶ୍ୟକ ତେଲ ଦେବା ପାଇଁ ଜିଲ୍ଲାପାଳମାନଙ୍କୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି। 879 ବହୁମୁଖୀ ବାତ୍ୟା ଆଶ୍ରୟସ୍ଥଳୀ, ବନ୍ୟା ଆଶ୍ରୟସ୍ଥଳୀ ସମ୍ଭାବ୍ୟ ବାତ୍ୟା ପୂର୍ବରୁ ସ୍ଥାନାନ୍ତରିତ କରିବା ପାଇଁ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସୁରକ୍ଷିତ ରଖିବା ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି। ଏହି ଆଶ୍ରୟସ୍ଥଳୀଗୁଡ଼ିକରେ ଥିବା ବିଭିନ୍ନ ଆପତ୍କାଳୀନ ଉପକରଣ ଓ ଯନ୍ତ୍ରପାତି ଏବଂ ଲାଇଟ୍ ଓ ଜେନେରେଟରଗୁଡ଼ିକୁ ଯାଞ୍ଚ କରିବା ପାଇଁ ଓଷ୍ଟମାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି। ଆଶ୍ରୟସ୍ଥଳୀମାନଙ୍କରେ ଥିବା ଟାୱାର ଲାଇଟ୍ ଓ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଉପକରଣ ଯାଞ୍ଚ କରି ସଚଳ ଟାୱାର ଲାଇଟ୍ଗୁଡ଼ିକର ତାଲିକା ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବା ପାଇଁ ଓଷ୍ଟମାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି। ସେହିପରି ଆଶ୍ରୟସ୍ଥଳୀମାନଙ୍କରେ ଥିବା ଶକ୍ତିଚାଳିତ କରଣ୍ଟ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ଉପରେ ଯାଞ୍ଚ କରିବା ପାଇଁ ଓଷ୍ଟମାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି। ଜଳସମ୍ପଦ ବିଭାଗ ଠିକ୍ ସମୟରେ ବନ୍ୟାର ପୂର୍ବାନୁମାନ, ବିଭିନ୍ନ ନଦୀ ପ୍ରଣାଳୀରେ ଜଳସ୍ତର ଏବଂ ଜଳପ୍ରଭାବ ଏବଂ ଜଳଭଣ୍ଡାରର ସୁପରିଚାଳନାକୁ ନିଶ୍ଚିତ କରିବେ। ପଞ୍ଚାୟତିରାଜ ଓ ପାନୀୟ ଜଳ ବିଭାଗ, ଗ୍ରାମ ଉନ୍ନୟନ ବିଭାଗ, ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଓ ପରିବାର କଲ୍ୟାଣ ବିଭାଗ ଏବଂ ଗୃହ ଓ ନଗର ଉନ୍ନୟନ ବିଭାଗ ସ୍ୱଚ୍ଛତା ଏବଂ ପରିମଳ ଉପରେ ଆବଶ୍ୟକ ପଦକ୍ଷେପ ନେବା ପାଇଁ ଜରୁରୀକାଳୀନ ଯୋଜନା ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବେ। ରାଜ୍ୟ ଓ ଜିଲ୍ଲା ସ୍ତରରେ ପର୍ଯ୍ୟାପ୍ତ ପରିମାଣରେ ବ୍ଲିଚିଂ ପାଉଡର, କ୍ଲୋରିନ୍ ଟାବ୍ଲେଟ୍, ଚୂନ ପାଉଡର ଇତ୍ୟାଦି ମହଜୁଦ ରଖିବେ। ପଞ୍ଚାୟତିରାଜ ଓ ପାନୀୟ ଜଳ ବିଭାଗଙ୍କ ପାଖରେ 10 ମୋବାଇଲ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ମଜବୁତ ଅଛି। ଏହି ପ୍ଲାଣ୍ଟଗୁଡ଼ିକରୁ ସମ୍ବେଦନଶୀଳ ସ୍ଥାନମାନଙ୍କରେ ଆଗୁଆ ନିୟୋଜିତ କରିବା ପାଇଁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି। ପାଣି ଟ୍ୟାଙ୍କର ମାଧ୍ୟମରେ ମଧ୍ୟ ପାନୀୟ ଜଳ ପ୍ରଭାବିତ ଅଞ୍ଚଳକୁ ଯୋଗାଇ ଦିଆଯିବା ପାଇଁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି। ବାତ୍ୟା ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ କ୍ଷତିଗ୍ରସ୍ତ ହୋଇଥିବା ଜଳ ଯୋଗାଣ ପ୍ରକଳ୍ପକୁ ତୁରନ୍ତ ପୁନରୁଦ୍ଧାର କରି
कार्यक्रम करिया पय निर्देश दिया जाइछ। ग्राम उन्नयन विभाग, गृह और नगर उन्नयन विभाग, पूर्त विभाग, पंचायत राज और पानी जल विभाग सेमानकर विपर्य परिचालना योजना को निश्चित करिवे। यही विभाग माने बात्या पूर्वरु आवश्यक मानव संबल जंत्रपाति आगुआ नियोजित करिया पय व्यवस्था करिवे। संभाव्य बात्या प्रभावित अंचल रे बात्या परवर्ती समय रे खूब कम समय मध्य रे रिलीफ लाइन क्लीयरेंस पय समस्त आवश्यक व्यवस्था करा जायछ। क्षतिग्रस्त रास्तार तुरंत पुनरुद्धार पय व्यवस्था करिवे। एतत व्यतीत एही विभाग माने जरूरीकालीन जंत्रपाति तालिका आगुआ प्रस्तुत करी जिला मुख्यालय रे रखिया पय निर्देश दिया जायछ। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग बन्या संबंधी रोग और आवश्यक औषध जल विशोधक एवं जिला मुख्य चिकित्सालय साप कामुड़ा इंजेक्शन महजूद रखापी निर्देश दिया जाए। बात्या सतर्क सूचना पाइबा गर्भवती महिला मानकु तुरंत मुख्य चिकित्सालय सीएससी पीएससी मा गृह को आनेपाई स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग महिला और शिशु विकास विभाग पदक्षेप नेबापाई निर्देश दिया जाए। पीएससी सीएससी जिला मुख्यालय विकल्प विद्युत बैकअप रखापी पदक्षेप ने। मत्स्य और पशु संपद विभाग बात्या समय गोखाद्य जोगाण को सुनिश्चित करने आवश्यक व्यवस्था ग्रहण करेंगे। मौसम पूर्व पशु चिकित्सालय आवश्यक पशु औषध महजूद रखा एवं गोरु गाई मान टीकाकरण उपर आगुआ पदक्षेप नापी निर्देश दि जाए। मत्स्य और पशु संपद विभाग संभाव्य बात्या पूर्व बात्या संपर्कित सतर्क सूचना मत्स्यजीवी मान आगुआ प्रसारण करने पदक्षेप ने। शक्ति विभाग विद्युत वितरण कंपनी गुड़ी से विपर्य परिचालना योजना समीक्षा कर कार्यकारी करने निर्देश देवे। बात्या प्रभावित अंचल विद्युत जोगाण शीघ्र पुनरुद्धार पर आवश्यक पदक्षेप ने। बात्या पूर्व संवेदनशील स्थान मानक आवश्यक मानव संबल एवं जरूरीकालीन जत्रपाति आगुआ नियोजित करने निर्देश दि जाए। महिला और शिशु विकास विभाग शिशु एवं महिला मान जत्न आवश्यक पदक्षेप ग्रहण करेंगे। गर्भवती महिला और शिशु मान आगुआ छतुआ जोगाण गुरुत्व देवे। खाद्य जोगाण और खाउटी विभाग वर्षा ऋतु पूर्व दुर्गम और अपच अंचल आगुआ खाद्य सामग्री एवं पीडीएस द्रव्य महजूद रखापी निर्देश दि जाए। पेट्रोल पंप गुड़िक पर्याप्त परिमाण में पेट्रोल डीजेल महजूद रखापी पदक्षेप ने। चूड़ा गुड़ अन्यान्य सुखिला खाद्य सामग्री मोमबत्ती डियासिली इत्यादि क्रय करने खाद्य जोगाण और खाउटी विभाग जोगाणकारी तालिका आगुआ तुरंत चूड़ा प्रस्तुत करने निर्देश दि जाए। कृषि एवं कृषक सशक्तिकरण विभाग बात्या बन्या परिस्थिति समय आवश्यक फसल उपदेश प्रसार करने पदक्षेप ने। 2023 वर्ष पाई विभाग आपत्कालीन फसल योजना प्रस्तुत करने पदक्षेप ने। विभिन्न विभाग माने सेमानकर नोडल अफिसर मानकर मोबाइल नंबर व्हाट्सएप नंबर टेलीफोन नंबर स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर कार्यालय को एप्रिल 30 तारीख सुधा देवाई निर्देश सब यही विभाग गुड़ी को दि जाए। ना आम 4-5 वर्ष होगा देखी आसुँ मे मस हठात आसूस खरादिनिया झड़ आसूस खरादिनिया झड़ ए वर्ष न आसो बोली कहीं कहीपरबे ना पुणी आसला पर सरकार को प्रस्तुत हे तेणु सरकार आगुरी आसवा पूर्व आम जेहेतु देखी आस 4-5 वर्ष होगा होती आम आगुआ प्रस्तुति सब सारी ना यही विषय जहाँ पचार पचार यही विषय जहाँ पचार पचार अलग जब पचार पदा गल पचार जो जलबंदी से मटर लगा हाँ मटर लगाई से सब विभिन्न मेसीन लगाई सब क्लीयर कराब सहर हो कि मफसल हो जो जगह जलबंदी लोक से जगह मटर लगा हाब एवं विभिन्न मेसीन जा सब क्लीयर करेंगे पूरा आज डीजी पुलिस भी थे आम जो बैठक होता डीजी पुलिस कहवा हिसाब से पुलिस व्यवस्था पूरा रही डीजी फायर सर्विस भी थे डीजी पुलिस थे इंडिया रे कोड्राफ समस्त थे तेणु एज यूजुआल आम ओडिशा जमी समस्त समन्वय रक्षा विभिन्न कार्यक्रम निजी तेणु पूरा मेसीनरी तीनोटी जिनस पर आज आम फोकस करोटा मुख्य सचिव बैठक करते आम समस्ते थी मान्यवर मंत्री कहले
मेन मेसीनरी और मनी तीनटा उपरे जमती कौन सी प्रोब्लेम हम मेन पावर माने सबू डिपार्टमेंटर मेन पावर इरेस्पेक्टिव ऑफ रेवेन्यू डिपार्टमेंट और वर्क्स डिपार्टमेंट और एनी अदर डिपार्टमेंट तेणु सबू डिपार्टमेंटर कार्यकर्ता और कर्मचारी मैंने जितेबाड़ कौन डिजास्टर होतीत आम सहित सहयोग करते करेंगे। द्वितीय हूँ मेसीनरी केतटा जगार मेसीनरी आमर जब एक्सट्रा किसी दरकार होती सरकार निर्देश देते जोड़ा माननीय मंत्री कहले तो समस्त प्रकार इक्विपमेंट मेसीनरी महजूद रखा जाए दरकार पड़े अधिक क्रय करल इन टाइम आम से रखू सबू जिला स्तर में पहुँचा जा। तृतीय हूँ मनी जी पैसा आम देवा कथा जो जिला स्तर में जिला इमरजेन्सी अफिसर मान जहाँ अर्थ आम देवा कथा से अलरेडी पठेचु कौन सी जगह से भाया कौन असुविधा फंडिंग नहीं दरकार पड़े अति इमरजेन्सी कोई जगह जिलापा मैंने आमर जेकोसी फंड अच्छे से खर्च करेंगे। तेनालीनो जिनस कहुचे मेन पावर मेसीनरी सब ठीक ठाक रहा है जो फंड रिलीज बा मनी लोकों पाखे पहुँचापी व्यवस्था प्लस आपको टेक्नोलोजी मध्यम किपर मनिटरी करूँ आज IMD अफिसर्स मैंने आपड़े व्यस्त होती अति निकटर सेमती किसी आमको फोरकास्ट ना कहीं आम विकली जो फोरकास्ट पाँच विकली फोरकास्ट हिसाब से जितेबाड़ कौन सी सूचना मिल निश्चित भाव में आम आगू आपण मानक जनइबू तेणु कौन लोक व्यतिव्यस्त होगा उचित नुहे बर्तमान यहाँ गोटे हूँ प्रस्तुति बैठक प्राक प्रस्तुति बैठक जोटा माननीय मंत्री कहले से प्रस्तुति बैठक प्रत वर्ष चले वर्ष आम कर राज्य सरकार पूरा सजग अच्छा प्रस्तुत अच्छा जेकोसी विपर्यर मुकबिला कर। थैंक यू। आम तो ओडिशा देखुन से नेताजी सुभाष बोस आपद पुरस्कार आम पाइले माननीय मंत्री जाइए सारा देश में और विश्व में ओडिशार सुनाम रही तेनाली व्यस्त हे आम आपर समस्त सहयोग पाऊँ जनसाधारण सहयोग देखते आगामी दिन में एपर्तंत नु अफिशियाली आम कौन जिनस कि आम प्रस्तुत अच्छे आज जो बेसिकाली होता है समर साइक्लोन जो ट्रॉपिकल साइक्लोन हुए जो फनी आमको हटात आसला और मे मस जो असुविधा होता ताक मुकबिला करने थिला किंतु परवर्ती पर्यायर जोटा विंटर जो आसो अक्टोबर पर जोटा आसे तापी सेम SOP और सेम प्रोटोकल फॉलो करा प्रोटोकल ही सेम कंप्लेन जहाँ भी आम रेस्पन्स टाइमटा के मिनिमम कर समस्त व्यवस्था कराई बैठक कराई प्राय 15 डिपार्टमेंट आउ जिते भारत सरकार जो एजेन्सीज अच्छा एवं पुलिस हेडक्वार्टर समस्त आज मिलित भाव में गोटे नक्सा प्रस्तुत करूँ जे रेस्पन्स टाइम आम के फास्ट हम से माननीय मंत्री कहले ना आम 1 तारिख कंट्रोल रूम 24/7 चलो सब जिले में आम जगिबू आपड़ एवं देखते जो प्राकृतिक विपर्य हो जो लाइटनिंग हो वज्रपात जो मृत्युवरण कर तुरंत आम डैम्स पोर्टाल को आसमें आर्थिक अनुदान प्रदान करेणु रेस्पन्स टाइमटा आम फास्ट करने आगु भी करूँ आहरी आपको फास्ट करने व्यवस्था कर IMD तरफ सूचना दिहि जहाँ मीडिया भाई मान जना छा जिला दिहे सतर्क मोबाइल एप्लीकेशन टाइम टू टाइम हीट वेव हो लाइटनिंग हो साइक्लोन रिलेटेड इनफर्मेशन आप मोबाइल आप्रेकोसी सिटीजन चाहिए दे पार एवं राज्य स्तर ठार साइक्लोन सेल्टर जो कमिटी अच्छी सिटीजन भलंटियर मैंने अच्छे सहित आम राज्य स्तर में डायरेक्टली जोाजोग अच्छे तेनाली जो गाँव रू इवाकुएट हम से गाँव में कमी तथ्य इमिडियेटली पहुँच पारे से OSDM व्यवस्था अच्छी आमर जो टेक्निकल सेल अच्छी OSDM एंड स्टेट USA मिसिक आम कर EWS आम लगी 122 जगार साइक्लोन टावर अच्छे तो यूँ आम स्टेट USA मेसेज दे गाँव लोक इमिडियेटली कर पाए। खरादिनिया बात्या मुकाबिलार प्रस्तुति संपर्क में राजस्व विभाग पक्ष विस्तृत सूचना प्रदान करा मंत्री प्रमिला मल्लिक उपस्थित थे विभागीय सचिव थे OSDM निर्देशक थे समस्ते गोटे कथा कहले जेहेतु फनी अन्य खरादिनिया बात्या हठात आसी जाए तेणु ता पूर्व राज्य सरकार सब प्रकार प्रस्तुतिकर रखिंट दर्शक बंधु समय होइछि एबे एक छोट ब्रेक रो